नमस्कार। आप सबका स्वागत है। मैं नरेंद्र कौर सनी रसोई से बोल रही हूँ। आज जो मैं वीडियो डालने जा रही हूँ, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ज़रूर दबाएं। आज मैं आपको चावल और सोयाबीन के जो है ये मैं पुलाव बनाना सिखा रही हूँ। और साथ में चने की दाल है। ये मैंने एक आधी बाउल लिया था चावलों का, जिसको मैंने भिगोया है और ये फूल कर एक बाउल हो गया पूरा ही। 200-250 ग्राम करीब चावल हैं ये मेरे। और ये आधा बाउल मैंने सोयाबीन ली थी बारीक कटी हुई मार्केट से, इसको भिगोया है तो ये 1 कटोरी बन गई है। और ये आधी कटोरी मैंने दाल ली थी चने की, जिसको मैंने भिगोया हुआ है और ये अच्छी तरह से धो के सब को मैंने पानी में से निकाल लिया है। और इसके डालने के लिए मैं एक चम्मच मैंने सौंफ ली है और आधा चम्मच मैंने हींग ली है। एक बड़ा चम्मच मैंने अदरक लिया कटा हुआ बारीक, और दो टमाटर लिए कटे हुए। 1 चम्मच मैंने हल्दी ली है और नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। और ये मैंने धनिया पिसा हुआ और इसमें काली मिर्च डाली है पीस कर, दोनों चीज़ों को मिक्स किया हुआ डालने के लिए। और ये मैंने तेल लिया है डालने के लिए आधी कटोरी। और पानी मैंने ये जितने चावल हैं 1 बाउल हमारा, ऐसे 2 बाउल मैंने पानी के लिए हैं। पर हम चावल जो है कुकर में बनाएंगे तो उसमें हो सकता है पानी कम लगे। तो अब मैं आपको बनाना सिखा रही हूँ। अब मैं गैस ऑन कर रही हूँ और गैस को मैंने अभी फुल पे ही रखा हुआ है। इसमें मेरे तेल डालूंगी। रिफाइंड डाला मैंने। तेल को गर्म होने पे मैं सौंफ डालूंगी इसमें। ये हमारा तेल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें सौंफ डाल रही हूँ। थोड़ा फ्राई करूंगी। इसमें हींग डाल रही हूँ। अब मैं इसमें अदरक डालूंगी। कटे हुए टमाटर डालूंगी। अब थोड़ी देर फ्राई करूंगी। अब इसमें मैं चने की दाल डालूंगी। गैस को थोड़ा मीडियम कर दूंगी। अब इसमें मैं हल्दी डालूंगी।
कर लूँगी। अब मैं पिसा हुआ धनिया और काली मिर्च डालूंगी इसमें। आप इसमें तेज पत्ता भी डाल सकते हैं। ये मैं नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। अब मैं सोयाबीन डाल रही हूँ। अब इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूंगी। अब मैं इसमें भीगे हुए चावल डालूंगी जो हमने धोकर रखे हुए हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, गैस मैंने अभी मीडियम ही रखा हुआ है। जब हम कुकर बंद करेंगे ढक्कन, तब हम गैस को फुल पे कर लेंगे। अब मैं पानी डाल रही हूँ, क्योंकि हमने कुकर में रखे हुए हैं, इसलिए पानी हम कुकर के हिसाब से रखेंगे, डालेंगे। वही 2 बाउली मैंने डाले हैं। 1 बाउल मैंने चावलों का लिया था और 2 बाउल मैंने पानी के डाले हैं इसमें। जितने चावल लिए थे उससे डबल पानी डाला है। अब मैं ढक्कन लगा के कुकर बंद कर दूंगी और 4-5 सीटी की लगाने के बाद हम ढक्कन खोलेंगे। चावलों को अच्छी तरह हिलाएंगे, सारा मसाला हमारा मिक्स हो जाए। अब मैं ढक्कन लगा रही हूँ। गैस मैंने फुल कर दिया है। 4-5 सीटी के बाद मैं बंद कर दूंगी गैस। हमारे चावल बनके तैयार हो जाएंगे। ये हमारे सोयाबीन पुलाव जो है, ये मैंने कुकर में रखे थे, ये हमारे बनके तैयार हो गए हैं। अब मैं इनको प्लेट में डालूंगी। ये हमारा सोयाबीन चावल पुलाव बनके तैयार हो गया है। आपको अगर ये मेरी डिश पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल का बटन जरूर दबाएं। आगे भी जो वीडियो डालूंगी मैं, प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल का बटन जरूर दबाएं। धन्यवाद।